Hello students, welcome to my channel Grip to Science. Today we are going to continue our chapter Diversity in Living Organism. In my previous video of this chapter, we have discussed about the kingdom and plants. Now we are going to discuss the kingdom Animalia. So in this video, we are going to learn the characters of kingdom Animalia and the classification of animal kingdom. First, we will discuss the characters of kingdom Animalia. जो हमारे first part था इस chapter का, हमने उसमें discuss किया था two kingdom classification, then five kingdom classification. तो उस two kingdom classification में से हमने first discuss की थी plant kingdom और plantae. इसके अंदर हम discuss करेंगे kingdom Animalia या animal kingdom. तो वो कौन से basic characters हैं जो पूरे के पूरे animal kingdom के अंदर common है. So these characteristics are, first one is, they are multicellular, eukaryotic and without chlorophyll. Plant kingdom के अंदर हमने discuss किया था, they are having chlorophyll and that's why they are doing the process of photosynthesis. Plants अपना food खुद बनाते हैं, आप सभी को पता है, and that is possible due to the presence of pigment chlorophyll. But in animals, this chlorophyll pigment is absent and animals are multicellular, many number of cells present हैं. Eukaryotic, true nucleus is present. Next characteristic is, cells without cell wall and plastid. Cells के अंदर cell wall present नहीं है, तो जो outer membrane है, that is the plasma membrane, और plastid भी इसमें absent है. Central vacuole is absent. Center में vacuole present नहीं है, क्या present है? Nucleus present है. But main central vacuole present नहीं है, उसके इलावा छोटी छोटी बहुत सारी vacuoles जो है वो side में प्रेजेंट हैं. मोस्टली फ्री मूविंग, आप सभी को पता है एनिमल्स दे कैन मूव फ्रीली. इंजेस्टिव न्यूट्रिशन, व्हाट डू वी मीन बाय इंजेस्टिव न्यूट्रिशन? बिकॉज वी नो दैट एनिमल्स दे टेक द न्यूट्रिशन फ्रॉम आउटसाइड. वो अपना फूड खुद नहीं बना सकते हैं, किसी और एनिमल से या प्लांट से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं और इंजेशन करते हैं, फूड का इनटेक करते हैं. सो द मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज इंजेस्टिव न्यूट्रिशन. Then sexual reproduction, generally they reproduce by sexual method and the sexual method is done by the process of formation of gametes. Male gamete banta hai, female gamete banta hai, then fertilization take place and this is known as sexual reproduction. Limited growth, plants ke andar humne discuss kiya tha, they have unlimited growth, but animals they have the limited growth, they grow up to a certain age. Now the criteria for classification, पूरे animal kingdom को हमने कुछ basis पर criteria के basis पर हमने उसको classify किया है. So what are the criteria? First one is structural organization of animal body, कि किसी भी animal की body के अंदर structural organization कैसा है. So these are cellular level, tissue level, organ system level. Whether they are having group of cells या group of cells मिलकर tissue बना रहे हैं, then it is tissue level. Tissue, group of tissues मिलकर organ and organ system बना रहे हैं, then it is organ system level. So cell, cells मिलकर बनाती हैं tissue, tissue they unite to form organ, organs they unite to form organ system and the different organ systems they unite to form the organism. Second character is, second criteria is body symmetry. Whether the body is symmetrical or asymmetrical. सिमेट्रिकल मीन्स कि अगर हम बॉडी के पार्ट्स को उसके अंदर किसी भी एनिमल के अंदर बॉडी पार्ट्स दे आर ऑर्गेनाइज्ड इन सच ए मैनर दैट दिट कैन बी डिवाइडेड इनटू टू सिमिलर हाफ्स, कि अगर हम उनकी बॉडी को कट करते हैं किसी भी प्लेन से, या तो एक प्लेन से कट करने पर वो दो सिमिलर हाफ में डिवाइडेड होगा, या एक से ज़्यादा प्लेन से हम कट करते हैं तो वो सिमिलर हाफ में डिवाइडेड होगा. सो देन द बॉडी इज सिमेट्रिकल. बट अगर हम उनको सिमिलर हाफ्स में, सिमिलर पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते हैं, द बॉडी इज एसिमेट्रिकल, यानी कि कोई सिमेट्री नहीं है. अब सिमेट्रिकल के अंदर सिमेट्री जो है वो दैट इज ऑफ टू टाइप, द रेडियल एंड बायलेटरल. सबसे पहले हम बायलेटरल समझ लेते हैं. बाय मींस टू, लेटरल मींस साइड. आप देखो इस हाउस फ्लाई को देखो, मक्खी को देखो, अगर हम इसको बीच में से कट करते हैं अलोंग वन प्लेन, अगर हम इसको कट करते हैं ठीक है, ऊपर से नीचे तक हमने इसको कट किया, तो इसके जो टू हाफ्स हैं दे आर इक्वल. तो अगर हम एक प्लेन के अलोंग कट कर रहे हैं तो वो इक्वल हाफ्स में
डिवाइड हो रहा है। अगर आप इसको हॉरिजॉन्टली कट करते हो तो टू इक्वल हाफ्स में कन्वर्ट डिवाइड नहीं होगा। सो दिस इज द बाइलेटरल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री में क्या है कि आप किसी भी प्लेन के अलोंग कट करते हो तो वो टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा। फॉर एग्जाम्पल आपका स्टार फिश, आप कहीं से भी कट कर दो तो टू इक्वल हाफ्स उसके बन ही जाएंगे। नेक्स्ट क्राइटेरिया इज प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ नोटोकोड। वट इज नोटोकोड? नोटोकोड इज ए स्केलेटल रोड। आप सभी चल सकते हो, खड़े हो सकते हो, बैठ सकते हो। वाई? ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ बैकबोन, आपकी रीढ़ की हड्डी, आपका वर्टिब्रल कॉलम, दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर पोस्चर, दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर मूवमेंट, सो दैट इज नोन एज नोटोकोड। तो जिन एनिमल्स के अंदर, जिन ग्रुप्स के अंदर वो नोटोकोड प्रेजेंस है, वो प्रेजेंट है, दे आर नोन एज वर्टिब्रेट्स। यानी कि जिनमें वर्टिब्रल कॉलम इज प्रेजेंट दे आर वर्टिब्रेट्स, एंड जिनमें दैट नोटोकोड इज एब्सेंट दे आर इनवर्टिब्रेट्स और नॉन कॉर्डेट्स। सो इफ द नोटोकोड इज प्रेजेंट दे आर कॉर्डेट्स और वर्टिब्रेट्स, इफ द नोटोकोड इज एब्सेंट दे आर इनवर्टिब्रेट और नॉन कॉर्डेट्स। नेक्स्ट इज जर्म लेयर्स। जर्म लेयर्स क्या होती हैं कि अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर अगर टू जर्म लेयर्स प्रेजेंट हैं, दो लेयर प्रेजेंट हैं, ठीक है, जैसे आपकी बॉडी पर बाहर एक स्किन की लेयर है, अंदर और लेयर्स हैं, तो इस तरह से अगर हम एम्ब्रियो को देखते हैं तो उसकी अगर टू लेयर्स प्रेजेंट हैं, टू जर्म लेयर प्रेजेंट हैं, देन दे आर डिप्लोब्लास्टिक। दोज एनिमल्स आर डिप्लोब्लास्टिक, डाई मीन्स टू, दो जर्म लेयर प्रेजेंट है जिन एनिमल्स में अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में, दे आर डिप्लोब्लास्टिक, एंड दीज टू लेयर्स आर एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म। फर्स्ट डायग्राम को देखो, जो आउटर लेयर है दैट इज एक्टोडर्म, एक्टो मीन्स आउटर, डर्म मीन्स स्किन, डर्मा, आप हमेशा स्टडी करते हो डर्मा वर्ड, जितने भी आपके टैल्कम पाउडर्स होते हैं या क्रीम्स होते हैं उन पर लिखा होता है डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड, ठीक है, जितने भी आपकी स्किन से रिलेटेड क्रीम्स होती हैं उनके ऊपर भी लिखा होता है डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड, डर्मा मीन्स स्किन। तो जो बाहर वाली लेयर है दैट इज एक्टोडर्म, एंडो मीन्स इनसाइड, जो अंदर वाली लेयर है दैट इज एंडोडर्म। बट कुछ एनिमल्स के अंदर ये लेयर्स जो है वो टू नहीं होती, थ्री होती हैं, सो दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्राई, ट्राई मीन्स थ्री, द लेयर्स आर थ्री, एक्टोडर्म, इनर वन, एंडोडर्म, और जो मिडल वन होगी दैट इज मीजोडर्म। सो टू टाइप ऑफ एनिमल्स ऑन द बेसिस ऑफ जर्म लेयर, डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक। नेक्स्ट वन आता है प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी, एंड दैट बॉडी कैविटी इज नोन एज सिलोम। अब ये सिलोम प्रेजेंट है या एब्सेंट है, दो ही सिचुएशन हो सकती हैं। प्रेजेंट है द एनिमल्स आर सिलोमेट, प्रेजेंट नहीं है द एनिमल्स आर ए सिलोमेट। एनिमल्स हैविंग नो बॉडी कैविटी एक्सेप्ट इन द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, जो हमारी फूड पाइप जा रही है उसके अंदर तो कैविटी है, उसके अलावा अगर कोई भी कैविटी प्रेजेंट नहीं है दोज एनिमल्स आर ए सिलोमेट। अब जिनके अंदर वो बॉडी कैविटी तो प्रेजेंट है बट वो मीजोडर्मल लेयर, अभी हमने बात की ना तीन लेयर हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, बट वो कैविटी मीजोडर्म से नहीं बनी है, दोज आर सूडो सिलोमेट, सूडो मीन्स फॉल्स, वो सिलोम है बट फॉल्स है, झूठा है वो, उसका कोई काम नहीं है। देन सिलोमेट जिनके अंदर ट्रू बॉडी कैविटी प्रेजेंट है। सो ऑन द बेसिस ऑफ बॉडी कैविटी द एनिमल्स आर ऑफ थ्री टाइप, ए सिलोमेट, सिलोमेट एंड सूडो सिलोमेट। ए सिलोमेट फॉर एग्जाम्पल फ्लैट वॉर्म्स, अभी आगे हम डिस्कस करेंगे। सिलोमेट में आपका एग्जाम्पल, सूडो सिलोमेट में आपका एग्जाम्पल आएगा राउंड वॉर्म्स, एंड सिलोमेट के अंदर आपके जितने भी हायर फाइलम आ जाएंगे, मोलस्का है, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, एकाइनोडर्मेटा एंड कॉर्डेट्स, फॉर एग्जाम्पल हम ह्यूमन बींग्स, दे आर इंक्लूडेड इन कॉर्डेट्स, सो ह्यूमन बींग्स आर सिलोमेट। नेक्स्ट क्राइटेरिया इज मोड ऑफ ओरिजिन ऑफ माउथ, कि माउथ कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है। माउथ अराइजिंग फ्रॉम और नियर द ब्लास्टोपोर ऑफ गैस्ट्रुला। गैस्ट्रुला क्या है, डिफरेंट लार्वल स्टेजेस होती हैं, जब एक एम्ब्रियो बनता है तो उसकी बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, ठीक है, तो अगर माउथ जो है वो ब्लास्टोपोर से ओरिजिनेट हो रहा है देन इट इज नोन एज प्रोटोस्टोमिया। लुक एट द पिक्चर, लास्ट पिक्चर देखो, जो माउथ है वो कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, ब्लास्टोपोर से ओरिजिनेट हो रहा है। सो यहाँ पर जो
जो गैस्ट्रूला है, गैस्ट्रूला का जो ब्लास्टोपोर ओपनिंग है वहां से माउथ बन रहा है. तो दिस इज नोन एज प्रोटोस्टोमिया. नेक्स्ट हमारा आता है कि अगर माउथ दैट इज अराइजिंग एंटीरियरली, यानी कि वो एंटीरियर साइड से अपर साइड से बन रहा है, और जो एनस वो जो है वो ब्लास्टोपोर से बन रहा है, देन इट इज ड्यूटेरोस्टोमिया. यू कैन सी इन दिस डायग्राम, यहाँ पर देखो माउथ कहाँ पर है, एंटीरियर साइड पे. ऊपर वाले पिक्चर में देखो माउथ नीचे वाली साइड से ओरिजिनेट हो रहा था और एनस अपर साइड से, एंटीरियर साइड से. यहाँ पर उल्टा है, माउथ एंटीरियर साइड पर होगा, ऊपर वाली साइड से होगा, और एनस जो है वो ब्लास्टोपोर वाली साइड से होगा. सो दिस इज ड्यूटेरोस्टोमिया. So these were the criteria for the classification. Now we are going to start the classification of animal kingdom. The animal kingdom is classified into different 9 phylum. So total phylum kitne hain? 9. First one is Porifera, then Coelenterata, third one Platyhelminthes, then Aeschylemynthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, एंड कॉर्डेटा. सो 9 हमारे पास फाइलम है और इन 9 फाइलम को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. फर्स्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट द फाइलम पोरीफेरा. पोरीफेरा, पोर, पोरस मीन्स पोर, मीन्स द एनिमल्स बिलोंगिंग टू फाइलम पोरीफेरा दे आर हैविंग पोर्स ऑन देयर बॉडी. उनकी बॉडी पर छोटे छोटे पोर्स होते हैं, छेद होते हैं. सो दे आर नोन एज स्पंजिस. तो इस फाइलम के अंदर जितने भी एनिमल्स आते हैं they are commonly called the sponges. Generally they are water animals. वो कहाँ रहते हैं? पानी में रहते हैं, फ्रेश वाटर में या मैरीन वाटर में रहते हैं. They includes the plant like creature called the sponges. अगर आप इनको देखो तो ऐसे लगता है कि जैसे ये प्लांट जैसे हैं. प्लांट जैसे क्यों रहते हैं? क्योंकि ये अपने सबस्ट्रेटम से जहाँ पर ये पड़े हैं ये वहाँ पर अटैच्ड रहते हैं. और प्लांट्स भी आपको पता है they cannot move, fixed रहते हैं. तो ये भी फिक्स्ड रहते हैं, अपने सबस्ट्रेटम से अटैच्ड रहते हैं, इसलिए ये प्लांट लाइक लगती हैं इनकी बॉडीज. जनरली दे आर नोन एज स्पंजेस. सम आर वास लाइक. आप इस पिक्चर को देखो कैसे लग रहा है, जैसे एक फ्लावर वास है. वाइल सम आर फ्लैट ग्लोबुलर, मोस्टली सेसाइल एंड अटैच्ड टू सबस्ट्रेटम. सेसाइल मीन्स दे आर नॉट हैविंग स्टॉक, कोई स्टॉक नहीं है. डायरेक्टली दे आर फिक्स्ड अपने सबस्ट्रेटम से, जहाँ पर भी वो रहते हैं, कोई स्टोन है, कोई मिट्टी है, ये उस पर फिक्स हो जाते हैं और ये मूव नहीं कर सकते हैं. दे आर सिंपलेस्ट मल्टी सेलर एनिमल्स एंड दे आर हैविंग सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. बॉडी इज परफोरेटेड बाय न्यूमरस पोर्स. पूरी बॉडी पर छोटे छोटे पोर्स होते हैं एंड पोर्स को हम क्या कहते हैं? ओस्टिया. सिंगल पोर को हम कहेंगे ओस्टियम. बहुत सारे पोर हैं, सो प्लूरल वर्ड इज ओस्टिया. विद ए सिंगल ओपनिंग, और हर एनिमल की एक सिंगल ओपनिंग है. अपर साइड में देखो इस पिक्चर पर, एंड दिस ओपनिंग इज नोन एज ऑस्कुलम. अब ये जो ऑस्कुलम होता है, दिस इज द ओपनिंग ऑन द टॉप, ठीक है. और ये जो ओस्टिया है, जो मैंने अभी बताया छोटे छोटे पोर्स होते हैं, ये जो ओस्टिया है यहाँ से ही वाटर का फ्लो आता है, यहीं से एंट्री होती है और यहीं से एग्जिट होती है. वाटर करंट एंटर्स थ्रू द डर्मल ओस्टिया. अभी मैंने आपको बताया कि ये जो डर्मल ओस्टिया है, इनकी स्किन पर जो ओस्टिया होते हैं, पोर्स होते हैं, यहां से वाटर करंट एंटर करता है. स्पंजिस आर कवर्ड विद ए हार्ड स्केलेटन कॉल्ड स्पिक्यूल्स. जो स्पंजिस होती हैं इनके ऊपर छोटे छोटे स्पिक्यूल्स होते हैं, कांटों की तरह की फॉर्मेशंस इनकी बॉडी पर होती हैं, और ये क्या है, इनके लिए एक स्केलेटन का काम करती हैं, यानी कि ये इनको प्रोटेक्ट करती हैं, बाहर से प्रोटेक्ट करती हैं. क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं, तो सॉफ्ट होने की वजह से कोई भी इनको हार्म पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है. तो इनकी बॉडी पर छोटे छोटे स्पिक्यूल्स होते हैं, कांटों की तरह जैसे ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, तो वो उससे ही अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं. रिप्रोडक्शन इज असेक्सुअल एज वेल एज सेक्सुअल. असेक्सुअल रिप्रोडक्शन by the process of budding, and sexual reproduction भी present है इनके अंदर. And examples, for example, Cycon, Euplectella and Eusporangia. Next phylum is Coelenterata or Cnidaria. Coelenterata, coelos mean hollow. इनकी body कैसी है? Hollow, खोखली है अंदर से.
होलो बॉडी है इनकी, सॉलिटरी और कॉलोनियल, एक्वेटिक है, सॉलिटरी मीन्स अकेले भी रह सकते हैं, या ये कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो कॉलोनी बनाकर रहते हैं, ग्रुप में रहते हैं, एक्वेटिक है, वाटर में रहते हैं। टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सेल्स जो हैं, स्पेसिफिक सेल्स दे यूनाइट टू फॉर्म द टिश्यू, बट ऑर्गन्स नहीं बनते हैं, ऑर्गन सिस्टम भी नहीं बनते हैं। रेडियल सिमेट्री है, रेडियल सिमेट्री हमने डिस्कस किया था कि आप कहीं से भी कट करो तो टू इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाती है। द बॉडी एनक्लोजेस ए सिंगल कैविटी, इनके अंदर सिंगल कैविटी प्रेजेंट है, इट हैज सिंगल अपर्चर, सिंगल अपर्चर है माउथ, माउथ प्रेजेंट है, वहीं से एंट्री है, ठीक है। एनस इज एब्सेंट। द बॉडी वॉल ऑफ निडेलियंस इज सप्लाइड विद स्पेशल स्टिंगिंग सेल्स कॉल्ड निडोब्लास्ट। जो बॉडी वॉल है निडेलियंस की, इनकी बॉडी पर ये देखो आप पिक्चर में बहुत सारी ये स्टिंगिंग सेल्स निकल रही हैं, और ये स्टिंगिंग सेल्स क्या करती हैं, दे आर फॉर द डिफेंस पर्पस, कि जैसे ही कोई शिकार इनकी तरफ आता है तो ये उसको रैप कर लेती हैं अपनी स्टिंगिंग सेल्स में और अपने आप को प्रोटेक्ट करती हैं। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन पॉलिप फॉर्म के अंदर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन है बाय द प्रोसेस ऑफ बडिंग, और मेडूसा फॉर्म के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रा, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ सिलेंट्रेट, देन ऑरिलिया, ओबेलिया एंड एडमेसिया, दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ सिलेंट्रेट। नेक्स्ट फाइलम इज प्लैटी हेलमेंथिस। प्लैटी मीन्स फ्लैट, हेलमेंस मीन वॉर्म, सो दीज आर नोन एज फ्लैट वॉर्म्स, यानी कि इनकी बॉडी कैसी होती है, फ्लैट और वॉर्म्स है वो। वॉर्म्स मीन्स कीड़े हैं, कीड़े मकोड़ों की तरह है, और कीड़े मकोड़ों का काम क्या है, दूसरों को खाना, दूसरों को नुकसान पहुँचाना, सो दे आर पैरासाइट्स, ये अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंड है, सो दे आर नोन एज पैरासाइट्स। बायलेटरली सिमेट्रिकल, इनकी बॉडी कैसी है, बायलेटरली सिमेट्रिकल बॉडी है, लीफ लाइक बॉडी है, पिक्चर में देख सकते हो बिल्कुल पत्ते जैसी बॉडी है। डोर्सी वेंट्रली फ्लैटन बॉडी, बिल्कुल फ्लैट बॉडी है, अपर डोर्सल साइड है, नीचे वाली वेंट्रल साइड है। मोस्टली पैरासिटिक, ये सारे के सारे कैसे हैं, पैरासिटिक है, यानी कि दूसरे एनिमल पर फूड के लिए डिपेंडेंट है। ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स हैं, थ्री जर्म लेयर्स हैं, नो बॉडी कैविटी और सिलोम, यानी कि कैसे हैं ये, एयर सिलोमेट। मोस्टली हर्माफ्रोडाइट, ये कैसे ऑर्गेनिजम्स हैं, दे आर बायसेक्सुअल, यानी कि मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही एनिमल के अंदर प्रेजेंट है, अलग अलग नहीं है, मेल एनिमल और फीमेल एनिमल अलग अलग नहीं है, एक ही एनिमल के अंदर मेल सेक्स ऑर्गन भी है और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी है। एग्जाम्पल टेनिया सोलियम, फेसियोला, ड्यूजेसिया। टेनिया सोलियम आप सभी ने नाम सुना होगा, दिस इज द टैप वॉर्म। टेनिया सोलिया इसका कॉमन नेम क्या है, दिस इज द टैप वॉर्म। फेसियोला हेपेटिका कॉमन नेम है इसका लीवर फ्लूक, ये ऑर्गेनिजम्स के लीवर में रहकर अटैक करता है, उसके लीवर को खराब कर देता है। एंड ड्यूजेसिया द कॉमन नेम इज प्लानेरिया। सो दीज आर द फ्लैट बॉडी वॉर्म्स। नेक्स्ट वन इज फाइलम एस्केलमेंथिस और निमेटोडा। एस्कस मीन्स ब्लैडर, यानी कि राउंड शेप है, ठीक है, और हेलमिन्स मीन वॉर्म, सो दीज आर द राउंड वॉर्म, यानी इनकी अगर इनकी बॉडी को आप देखो तो ये इस तरह से कॉइल्ड होते हैं, जैसे एक राउंड बन जाता है। सिलेंड्रिकली बायलेटरली सिमेट्रिकल बॉडी, बॉडी कैसी है इनकी, सिलेंड्रिकल है, लुक एट दिस पिक्चर, सिलेंड्रिकल बॉडी, एक सिलेंडर शेप बॉडी है, बायलेटरली सिमेट्रिकल बॉडी है। स्ट्रेट वन वे एलिमेंट्री कैनाल विद माउथ एज वेल एज एनस। अब इनकी बॉडी से यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, माउथ भी प्रेजेंट है, एनस भी प्रेजेंट है, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, कंप्लीट। एंट्री और एग्जिट एक पॉइंट से नहीं होगी, माउथ से एंट्री होगी, एनस से एग्जिट होगी, सो द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इज कंप्लीट। सेक्सेस आर सेपरेट, हर्मेफ्रोडाइट नहीं है। प्लैटीहेलमिन्थेस में मैंने अभी बताया आपको, दे आर हर्मेफ्रोडाइट, मेल और सेक्स ऑर्गन, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही में प्रेजेंट है, बट यहाँ पर सेपरेट है मेल एंड फीमेल। द कैविटी प्रेजेंट बिटवीन द बॉडी वॉल एंड द डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इज नॉट ए ट्रू सिलोम, ट्रू सिलोम नहीं है, सो दीज आर द सूडो सिलोमेट। पैरासिटिक, पैरासिटिक है, सो दे कैन कॉज डिजीजेस। फॉर एग्जाम्पल एस्केरिस, एस्केरिस इज कॉमनली नोन एज इंटेस्टाइनल राउंड वर्म, यानी कि ये इंटेस्टाइन में रहकर इंटेस्टाइन के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। वचेरिया, दिस इज नोन एज फाइलेरियल वर्म। एंटेरोबियम, दिस इज नोन एज पिन वर्म। तो ये सारे के सारे वर्म्स हैं, दे आर पैरासिटिक एंड दे कॉज द डिजीजेस।
नेक्स्ट फाइलम इज एनेलिडा. एनेलस मीन्स रिंग्स, यानी कि ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी बॉडी पर रिंग्स प्रेजेंट है, सेगमेंटेशन प्रेजेंट है. सो द एनेलिड्स आर सेगमेंटेड वॉर्म्स. सॉफ्ट इलोंगेटेड बॉडी है इनकी, सिलेंड्रिकल बॉडी है, सेगमेंटेड है. पिक्चर में देखो ऊपर पार्टीशंस दिख रही हैं आपको, स्किन पर सेगमेंट्स दिख रहे हैं. सम ऑफ द एंटीरियर बॉडी सेगमेंट, जो आगे वाले बॉडी सेगमेंट है वो देखो, आगे वाली साइड देखो, वो कंसंट्रेट होकर दे फॉर्म द हेड. ऐसे लगता है जैसे हेड लाइक रीजन है. बॉडी कैविटी इज ट्रू सिलोम, यानी कि दे आर सिलोमेट. एलिमेंट्री कैनाल इज कंप्लीट. माउथ भी है, एनस भी है, एंड इट इज स्ट्रेट. क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम इज प्रेजेंट, यानी कि जो ब्लड है दैट फ्लोज इन द वेन्स. लोकोमोटरी अपेंडेजेस इन द फॉर्म ऑफ पैरापीडिया, काइटिनस, सीटे और कीटे. दे कैन मूव, लोकोमोशन कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ पैरापोडिया. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इज प्रेजेंट, फॉर एग्जाम्पल नीरिस, फेरेटिमा, हिरुडिनेरिया, जो आपका अर्थ वॉर्म है, लीच, ये सारे के सारे किस में आते हैं, एनेलिडा में आते हैं. नेक्स्ट वन इज आर्थ्रोपोडा. आर्थ्रोज मीन्स जॉइंटेड, पोडोज मीन्स फूट, यानी कि इनके अंदर जो अपेंडेजेस होते हैं, जो फूट होता है, दे आर जॉइंटेड. लार्जेस्ट फाइलम, सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिज्म, मिलियंस बिलियंस ऑर्गेनिजम्स जो हैं इस फाइलम के अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि जितने भी इंसेक्ट्स हैं, फ्लाइज हैं, हाउस फ्लाई, ड्रैगन फ्लाई, सभी की सभी किस में आते हैं, आर्थ्रोपोडा के अंदर आते हैं. हर जगह प्रेजेंट हैं, दे अकर ऑन द लैंड, लैंड में भी हैं, सॉयल में भी हैं, वाटर में भी हैं, दे अकर एज पैरासाइट ऑल्सो. एक्सटर्नली सेगमेंटेड बॉडी, इनकी बॉडी कैसी है, एक्सटर्नली सेगमेंटेड है. इस पिक्चर में देखो आप, सेगमेंट्स दिख रहे हैं आपको, पार्टीशंस दिख रही हैं. एंटीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी फॉर्म्स हेड, जिसका आगे वाला पार्ट है वो हेड बनाता है. बियर जॉइंटेड अपेंडेजेस, जॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट है. एक्सोस्केलेटन इज मेड ऑफ काइटिन, कॉकरोच के ऊपर आप देखो पतली सी लेयर दिखती है, दैट इज द एक्सोस्केलेटन, एंड दैट इज मेड अप ऑफ काइटिन, जो उसकी प्रोटेक्शन के लिए होती है. कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल, माउथ, एनस, बोथ आर प्रेजेंट. ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी कि जो ब्लड है दैट डज नॉट फ्लोज इन द वेसल्स. सेक्सेस आर सेपरेट, फॉर एग्जाम्पल पैलेमॉन, स्पाइडर, कॉकरोच, ड्रैगन फ्लाई, क्रैब्स, हाउस फ्लाई, बटरफ्लाई, सभी के सभी आपके किस में आते हैं, आर्थ्रोपोडा में आते हैं. सो दिस इज द लार्जेस्ट फाइलम ऑफ एनिमल किंगडम. देन फाइलम मोलस्का, मोलस्कस मीन्स सॉफ्ट, इनकी बॉडी कैसी होती है, सॉफ्ट होती है. बॉडी इज सॉफ्ट एंड अनसेगमेंटेड, सेगमेंटेशन नहीं है. ए थिन फ्लैशी कवरिंग कवर्स द बॉडी, फ्लैशी यानी कि मास जैसी कवरिंग होती है इनकी बॉडी पर, दिस इज नोन एज मेंटल. इन मोस्ट केसेस ए कैलकेरियस शेल इज सिक्रीटेड फ्रॉम द मेंटल विच कवर्स द बॉडी. अब इनकी बॉडी बहुत सॉफ्ट है, सॉफ्ट है तो इनको कोई भी नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए ये अपने बॉडी के चारों ओर एक कैलकेरियस यानी कि कैल्शियम की शेल बनाते हैं, कवरिंग बनाते हैं, और ये कवरिंग को प्रोटेक्शन देती है. कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल. रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस बाय गिल्स, जनरली वाटर में रहते हैं सारे के सारे, तो रेस्पिरेशन कैसा होगा, गिल्स के थ्रू होगा. सेक्सेस आर सेपरेट, फॉर एग्जांपल पाइला, सीपिया, ऑक्टोपस, आप सभी ने सुना है ऑक्टोपस के बारे में, यूनियो, दीज आर द एग्जांपल ऑफ फाइलम मोलस्का. देन फाइलम एकाइनोडर्मेटा, एकाइनोडर्मेटा, एकाइनस मीन्स स्पाइनी, डर्मा मीन्स स्किन, यानी कि दीज आर द स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स, वो एनिमल्स जिनकी स्किन पर स्पाइन्स होते हैं, कांटे होते हैं, किस लिए, फॉर प्रोटेक्शन. मैरीन, जनरली कहाँ रहते हैं, सी वाटर में रहते हैं, स्लो मूविंग एनिमल्स हैं. द शेप ऑफ द एनिमल में बी स्टार लाइक, सिलेंड्रिकल, मेलन लाइक, डिस्क लाइक और फ्लावर लाइक. तो जो आपकी स्टार फिश है दैट इज इंक्लूडेड इन द फाइलम एकाइनोडर्मेटा. अनसेगमेंटेड बॉडी है, बॉडी सरफेस इज कवर्ड विद कैलकेरियस स्पाइंस, बॉडी के ऊपर कैलकेरियस यानी कि कैल्शियम के बने हुए स्पाइंस होते हैं, और ये स्पाइंस इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं. पिकुलियर ट्यूब फीट आर डेवलप्ड फॉर लोकोमोशन, लोकोमोशन के लिए ट्यूब फीट हैं. सेक्सेस आर सेपरेट, मेल फीमेल सेपरेट हैं. एग्जाम्पल एस्ट्रियास यानी कि स्टार फिश, एकाइनस, होलोथूरिया.
नेक्स्ट फाइलम इज कॉर्डेटा, मोस्ट एडवांस्ड फाइलम, सबसे ज़्यादा एडवांस्ड करेक्टर्स जो है वो किस में है, कॉर्डेटा में है। कॉर्डा मीन्स स्ट्रिंग। नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, स्टार्टिंग में डिस्कस किया था हमने, जो नोटोकॉर्ड है दैट इज फॉर द सपोर्ट, तो वो प्रेजेंट है यहाँ पर। तो इसको हमने डिवाइड कर दिया है दो सब फाइलम में, सब फाइलम प्रोटोकॉर्डेटा एंड सब फाइलम वर्टिब्रेटा। फर्स्ट हमारा सब फाइलम आता है प्रोटोकॉर्डेटा, बायलेटरली सिमेट्रिकल अनसेगमेंटेड बॉडी, पोजेस नोटोकॉर्ड एट सम स्टेज इन द लाइफ हिस्ट्री। जो हमारे प्रोटोकॉर्डेटा आते हैं, इसके अंदर जितने भी हमारे एनिमल्स आते हैं उनमें जो नोटोकॉर्ड है वो कुछ स्टेजेस तक, जो लाइफ हिस्ट्री है उसकी कुछ स्टेजेस तक प्रेजेंट होती है और कुछ स्टेजेस में प्रेजेंट नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल बेलेनोग्लोसस एंड हर्डमान। नेक्स्ट हमारा आता है वर्टिब्रेटा, वेरी इंटरेस्टिंग वन। बॉडी कंसिस्ट ऑफ फोर रीजन, चार रीजन की होती है बॉडी, हेड, नेक, ट्रंक एंड टेल। चार पार्ट है आपकी बॉडी के भी, हेड है, देन नेक, देन ट्रंक और लास्ट वाला नीचे वाला जो पार्ट है आपका लेग्स के साथ वाला, दैट इज टेल। बायलेटरली सिमेट्रिकल बॉडी है हमारी, ट्रिप्लोब्लास्टिक है हम, सेगमेंटेड एनिमल्स हैं हम, टू पेयर ऑफ अपेंडेजेस प्रेजेंट है, लिम्स जिनको हम कहते हैं आपके हाथ, आपकी बाजुएं, दे आर द फोर लिम्स, ठीक है, और जो आपकी टांगे हैं दीज आर द हाइंड लिम्स। तो दो पेयर प्रेजेंट है, सेक्सेस आर सेपरेट, मेल अलग फीमेल अलग। नोटोकॉर्ड इज रिप्लेस्ड बाय वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम क्या है, एडवांस नोटोकॉर्ड है तो वो यहाँ पर प्रेजेंट है, जिसको हम बैकबोन कहते हैं, रीढ़ की हड्डी। वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम है, सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट है, कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन ऑफ बॉडी टिश्यूज और ऑर्गन्स, ऑर्गन प्रेजेंट है, ऑर्गन सिस्टम प्रेजेंट है, रेस्पिरेशन बाय गिल्स, एक्वेटिक जो वर्टिब्रेट है वहाँ पर गिल से रेस्पिरेशन होती है और जो लैंड एनिमल्स हैं वहाँ पर लंग्स से रेस्पिरेशन होती है। दीज आर डिवाइडेड इंटू फाइव क्लासेस, फर्स्ट वन पाइसिस, एम्फीबिया, रेप्टीलिया, एव्स, द लास्ट मैमेलिया। फर्स्ट क्लास इज पाइसिस, ऑल द फिशेज आर इंक्लूडेड इन द पाइसिस, जितने भी फिशेज हैं, पाइसिस मीन्स फिशेज, फिशेज आपको पता है द स्किन इज कवर्ड विद स्केल्स, फिशेज के ऊपर स्केल्स होते हैं, प्लेट्स होती हैं, लॉन्ग बॉडी है उनकी, लेटरली कंप्रेस्ड, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी है उनकी, एक्वेटिक है ये सारी की सारी, बॉडी कंसिस्ट ऑफ हेड, ट्रंक एंड टेल, तीन पार्ट है, आगे वाला हड हेड, बीच वाला ट्रंक, लास्ट वाला टेल। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, दे ऑब्टेन डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन, वाटर में रहते हैं तो उनको ऑक्सीजन कहाँ से लेनी है, जो पानी के अंदर डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन है। एग लेइंग एनिमल्स हैं फिशेस, दे ले द एग, एग ले करते हैं कहाँ पर, वाटर में, तो फर्टिलाइजेशन कैसी होगी, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगी। नेक्स्ट क्लास इज एम्फीबिया, एम्फी मीन्स डबल, वो एनिमल्स जिनका ड्यूल नेचर है, यानी कि वो उनको पानी भी चाहिए, वाटर में भी रहते हैं और लैंड में भी रहते हैं। स्किन इज स्मूथ मॉइस्ट रिच इन म्यूकस, सॉफ्ट स्किन है उनकी, टू पेयर्स ऑफ पेंटाडेक्टाइल लिम्ब, फॉर एग्जाम्पल आपका फ्रॉग है, लुक एट द पिक्चर, हाइंड आगे वाली फोर लिम्स है, पीछे वाली हाइंड लिम्स है, तो हर लिम्ब की पेंटाडेक्टाइल फाइव, जैसे हम लोग भी कैसे हैं, हमारी भी कैसी है, पेंटाडेक्टाइल लिम्ब, आपके हाथ में कितनी फिंगर्स है टोटल, विद थंब फाइव, तो ये क्या है, पेंटाडेक्टाइल है। थ्री चैम्बर्ड हार्ट है, रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस बाय गिल्स, लंग्स, लाइनिंग ऑफ बकोफेरेंजियल कैविटी एंड स्किन। एग्जाम्पल राना टिग्रीना, हाइला, सेलामेंड्रा, जो आपका फ्रोग है दैट इज एम्फीबियन। नेक्स्ट इज रेप्टीलिया, रेप्री मीन्स टू क्रॉल, वो वर्टिब्रेट्स जो क्रॉल करते हैं, क्रीप करते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके लीजर्ड्स, स्नेक्स, मोस्टली टेरेस्ट्रियल एनिमल है, वार्मर रीजन में रहते हैं, जहाँ पर गर्म जगह होती है उस एरिया में रहते हैं, बॉडी कवर्ड बाय हॉर्नी एपिडर्मल स्केल्स, बॉडी के ऊपर एपिडर्मल स्केल्स हैं, टू पेयर ऑफ पेंटाडेक्टाइल लिम्ब, लुक एट द पिक्चर, दिख रहा है आपको, दो पेयर हैं फोर लिम्ब, पीछे वाली हाइंड लिम्ब और आगे उसमें पांच पार्टीशन है, टीथ आर प्रेजेंट, थ्री चैम्बर्ड हार्ट है इनका भी, रेस्पिरेशन बाय लंग्स, एग्जाम्पल हेमिडेक्टाइलस, कैमिलियन, आपकी जो ये होती है गिरगिट,
पाइथन, नाजा, क्रोकोडाइल, ये सारे के सारे क्या हैं? रेप्टाइल्स। नेक्स्ट आता है एव्स। एव्स मीन्स बर्ड्स, जितने भी आपके बर्ड्स हैं दे आर इंक्लूडेड इन एव्स। टू पेयर ऑफ लिम्स, फोर लिम्ब, हाइंड लिम्ब। बॉडी इज कवर्ड बाय एक्सोस्केलेटन ऑफ फेदर्स, इनकी बॉडी पर क्या है? फेदर्स, पंख प्रेजेंट होते हैं। एंडोस्केलेटन इज बोनी, इनका जो एंडोस्केलेटन है वो बोनी है, बट वो बहुत लाइट वेट होता है और इस लाइट वेट की वजह से ही बर्ड्स दे कैन फ्लाई। माउथ इज सराउंडेड बाय हॉर्नी बीक, इनका माउथ होता है उसके आगे की ओर बीक निकली होती है और इसी बीक से ये सारे के सारे काम करते हैं, खाना, फूड को इनटेक करना और खाना। रेस्पिरेशन बाय लंग्स, फोर चैम्बर्ड हार्ट है, द ओरिकल, द वेंट्रिकल। फॉर एग्जाम्पल कोलम्बो, पैसर, कीवी, पेंगुइन, ऑस्ट्रिच, ये सारे के सारे आपके किस में आ जाएंगे? बर्ड्स में आ जाएंगे। जो आपका कीवी, पेंगुइन एंड ऑस्ट्रिच, दे आर द फ्लाइटलेस बर्ड, मीन्स दे कैन नॉट फ्लाई। बर्ड्स तो हैं बट वो फ्लाई नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट वन इज क्लास मेमेलिया। यहाँ पर आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स हैं सारे के सारे। बॉडी इज डिवाइडेड इंटू हेड, नेक, ट्रंक एंड टेल। फोर पार्ट है हमारी बॉडी के भी, अपर हेड, देन उसके बाद नेक रीजन आता है, देन ट्रंक जो आपका स्टमक और ये सारा पार्ट आता है, और नीचे जो लेग्स वाला पार्ट है दैट इज टेल। स्किन इज ग्लैंडुलर, ग्लैंड्स प्रेजेंट है एंड कवर्ड बाय एक्सोस्केलेटन ऑफ हेयर, हमारी पूरी बॉडी पर हेयर्स प्रेजेंट है। टू पेयर ऑफ पेंटाडेक्टाइल लिम्स, रेस्पिरेशन बाय लंग्स, लैंड एनिमल है तो लंग्स के थ्रू रेस्पायर करेंगे। फोर चैम्बर हार्ट है, टू अपर टू लोअर चैम्बर, मोस्टली विविपेरस। विविपेरस मीन्स दीज आर द एनिमल्स विच ले द यंग वंस, यानी कि इनके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होती है, ये अपने जैसे ही यंग वंस को प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, जैसे ह्यूमन बीइंग्स हैं तो उनका बेबी प्रोड्यूस होता है, ना कि एग्स प्रोड्यूस होते हैं। तो ये सारे के सारे किस में आएंगे? विविपेरस किस में आ जाएंगे? मैमल्स के अंदर। फॉर एग्जाम्पल डॉग, डॉग का बच्चा डॉग ही होगा, ठीक है, एग नहीं होगा, जैसे कि बर्ड्स में होता है, फिशेज में होता है, एग्स ले करते हैं। सो दे आर द ओविपेरस, जो एग लेइंग होते हैं दे आर ओविपेरस, बट मैमल्स जो हैं वो सारे के सारे विविपेरस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल होमो यानी कि ह्यूमन बीइंग, एलिफेंस यानी कि एलिफेंट, देन मकाका, दिस इज मंकी, कैनिस कैट एंड फेलिस। सो नाउ द ओवरव्यू ऑफ एनिमल किंगडम, हमने इतने सारे किंगडम्स के बारे में पढ़ा है, एक बार इसको फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं कि किस किस बेसिस पर हमने डिवाइड किया है। हमने शुरू में क्राइटेरिया लिया थे, क्राइटेरिया क्या क्या लिया था हमने? लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, देन सिमेट्री, बॉडी कैविटी और सिलोम, एंड फाइलम विच इज कवरिंग द फीचर। तो एनिमल किंगडम को हमने डिवाइड कर दिया है, अगर हम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, सेलुलर लेवल, और दूसरा हमने ले लिया है टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम लेवल। तो अगर हम सेलुलर लेवल की बात करते हैं तो वो फाइलम कौन सा होगा? पॉरीफेरा। उसके बाद के जितने भी फाइलम आएंगे उन सब में टिश्यू, ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल होगा। तो उसके बाद हम सिमेट्री की बात करते हैं, जिनमें रेडियल सिमेट्री है वो सिलेंट्रेटा में आ जाएगा, ठीक है। बायलेटरल सिमेट्री वाले जो हैं, प्लेटीहेलमेंथिस, एसके हेलमेंथिस, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा। अब बायलेटरल के अंदर भी अगर हम बात करते हैं, विदाउट बॉडी कैविटी, जिनमें बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं है, यानी कि दे आर असिलोमेट, सो दे आर इंक्लूडेड इन प्लेटीहेलमेंथिस। वो सारे के सारे प्लेटीहेलमेंथिस हैं, ठीक है, यानी कि फ्लैट वॉर्म्स हैं। जिनमें फॉल्स सिलोम कैविटी है, सूडोसिलोमेट, दे आर इंक्लूडेड इन एसके हेलमेंथिस, यानी कि राउंड वॉर्म्स। और ट्रू सिलोमेट में हमारे आ जाएगा एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा। सो किंगडम एनिमल्स को हमने क्लासिफाई कर दिया है, एनिमेलिया या एनिमल किंगडम को हमने क्लासिफाई किया है बेसिकली 9 फाइलम के अंदर। तो ये 9 फाइलम कौन कौन से हैं, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमेंथिस, एसके हेलमेंथिस और नेमेटोडा, देन एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा एंड कॉर्डेटा। सो स्टूडेंट्स, इन दिस वीडियो वी डिस्कस्ड अबाउट द किंगडम एनिमल एंड द क्लासिफिकेशन ऑफ द किंगडम एनिमल। थैंक यू स्टूडेंट। इफ यू हैव एनी डाउट देन यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन बिलो। इफ यू लाइक दिस वीडियो देन प्लीज लाइक एंड शेयर इट एंड सब्सक्राइब टू द चैनल
फॉर मोर सच वीडियोज़।